डियर फ्रेंड्स एंड फेलो, वेलकम टू माय चैनल। यू आर वाचिंग इंजीनियरिंग नॉलेज। फ्रेंड, वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं कि आज की वीडियो बेसिकली हमारे पास एग्जॉस्ट सिस्टम के बारे में। फ्रेंड, वीडियो से पहले मैं बता दूं कि आपने जो ये चैनल है इसको आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि और साथ में ये है कि जो एक बेल का जो बटन है उसको प्रेस कर लीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, क्योंकि हर वीडियो के एंड पे मैं जो भी जॉब्स होंगी उसके बारे में मैं आपके अपडेट्स बता दूंगा। और आपने जॉब जो कि जो डेडलाइन होती है उससे पहले आपने अप्लाई कर देनी है। तो चलो फिर हम वीडियो को डिटेल में डिस्कस करते हैं। देखिए फ्रेंड, के एग्जॉस्ट सिस्टम हमारे पास जो एरो गैस टरबाइन इंजन में हमारे पास बेसिकली एग्जॉस्ट सिस्टम होता है। एग्जॉस्ट सिस्टम करता है ये है कि जो हमारे पास टरबाइन गैसेस जो होती हैं उसको वो क्या करता है, एटमोसफेयर की तरफ एट ए वेलोसिटी पे वो उसको डिस्चार्ज करता है, और इन रिक्वायर्ड डायरेक्शन में वो हमें क्या करता है, वो जो रिजल्टेंट थ्रस्ट है वो प्रोवाइड करता है। अब जो एग्जॉस्ट गैसेस की जो हमारे पास वेलोसिटी ऑफ प्रेशर जो होती है वो टर्बो जेट इंजन में क्या करता है कि वो जो हमारे पास थ्रस्ट है वो क्रिएट करता है। लेकिन टर्बो प्रोपेलर इंजन में बेसिकली हमारे पास स्मॉल अमाउंट ऑफ थ्रस्ट वो हमें देता है। इसकी वजह ये है कि टर्बो प्रोपेलर इंजन में होता है कि हमारे पास जो प्रोपेलर लगे होते हैं उनके ड्राइव के लिए हमारे पास जो ज्यादातर थ्रस्ट वो वहां पे यूज हो जाती है। ठीक है, देखिए फ्रेंड के जो हमारे पास एग्जॉस्ट सिस्टम में हमारे पास जो गैसेस इंटर हो रही होती हैं उनका टेम्परेचर जो होता है हमारे पास बिटवीन 550 एंड 850, और ये अकॉर्डिंग टू टाइप ऑफ इंजन होता है। ठीक है, अब टर्बो हमारे पास जेट और जो हमारे पास हाई बाईपास इंजन भी है हमारे पास, इसमें हमारे पास कूलेंट फ्लो होता है। ठीक है, अब इसमें होता ये है कि हमारे पास जो रीहीटर या हम कहते हैं आफ्टर बर्नर के इस्तेमाल के साथ ही हमारे पास जो इसका हमारे पास जो टेम्परेचर जो होता है ये हमारे पास तकरीबन 1700 डिग्री सेल्सियस या इससे भी हाई होता है। ठीक है, तो इसी वजह से कार इंजीनियर को ये कहा जाता है कि ये एक बहुत ही जरूरी मतलब इंजीनियर के लिए होता है कि जब एग्जॉस्ट सिस्टम इंजन स्टार्ट हो रहा तो वो एक एग्जॉस्ट सिस्टम का एक रीजन होता है, एक एरिया आता है, उसके करीब बिल्कुल ना जाए, क्योंकि एग्जॉस्ट सिस्टम में हमारे पास जो गैसेज निकल रही होती हैं वो हाई प्रेशर से निकल रही होती हैं, और इवन के आप बिल्कुल कहते हैं ना कि जल सकते हैं, मतलब बिल्कुल जल सकते हैं। ठीक है, तो इसी वजह से आप इंजीनियर के लिए और पायलट के लिए भी ये एहतियात जरूरी होती है। इवन कोई भी पैसेंजर हो, कैबिन क्रू हो, कोई भी हो, किसी के रिलेटिव लैंड मेंटेनेंस हो, बेस मेंटेनेंस को जो भी हो, उसको क्या करते हैं कि उसको मना किया जाता है कि एग्जॉस्ट सिस्टम जब इंजन स्टार्ट हो चुका हो तो आपने एग्जॉस्ट सिस्टम के पास तक नहीं जाना। ठीक है, तो आज की वीडियो बेसिकली यही था कि नेक्स्ट वीडियो को इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। नेक्स्ट वीडियो हम बेसिकली ये डिस्कस करेंगे हमारे पास जो गैसेस फ्लो किस तरह होती हैं, उसमें कंस्ट्रक्शन और मटेरियल कैसे होती है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, फिर मिलते हैं। अल्लाह ने के बाद।